बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमारे पास ये एक पीस आया है। स्पार्क 20 प्रो प्लस है, मॉडल है KJ7। ठीक है, बड़ा मॉडल है। इसके अंदर एक फॉल्ट आ रहा है, एक दुकानदार की तरफ से ये आया है। उसने बोला कि मैंने इसको खोला था चार्जिंग के लिए, चार्जिंग शो नहीं कर रहा था। तो चार्जिंग शो नहीं कर रहा था, उसने ओपन किया इसको, लेकिन इसके अंदर एक फॉल्ट आ गया साउंड का। साउंड आ तो रहा है लेकिन साउंड सही नहीं आ रहा। ठीक है, उसने शील्डें वगैरह सारी रिमूव कर ली हैं, लेकिन उसको कहीं पे कोई इशू नहीं नज़र आ रहा। साउंड की जो वैल्यू है, स्पीकर की वैल्यू बिल्कुल क्लियर आ रही है। और पीस के अंदर एक और मसला है, पीस थोड़ी देर चलता है ऑटो रीसेट हो जाता है। साउंड मैं आपको सुना देता हूँ, ज़रा नज़दीक ला के दिखा दें। ये मैं यूट्यूब ओपन कर ली मैंने। ठीक है, ये साउंड सुन लें आप। इस तरह का साउंड नहीं आना चाहिए। अच्छा जी, ऐसा इस तरह का साउंड नहीं आना चाहिए। ये साउंड का इशू है, या तो साउंड आईसी से आ रहा है या फिर कोई कंपोनेंट मिस है। इस पीस को हम बनाएंगे और लाइव दिखाएंगे वीडियो के अंदर के इसका इशू कहाँ से आ रहा है। ठीक है, बाकी ये वीडियो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं, टिकटॉक पे देख रहे हैं, तो फुल वीडियो वॉच करने के लिए आपको चैनल पे जाना पड़ेगा। हमारे रिपेयर मास्टरमाइंड चैनल का नाम है, और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की नॉलेज वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहें। अभी शुरू करते हैं और देखते हैं इसके अंदर इशू कहाँ से आ रहा है। मेरा तजर्बा ये कहता है कि इसके अंदर कोई ना कोई कंपोनेंट डैमेज है, या कोई ना कोई कंपोनेंट की वैल्यू सही नहीं आ रही, जिसकी वजह से ये इशू आ रहा है। लेकिन वीडियो के अंदर लाइव दिखाएंगे और बताएंगे कहाँ से इशू आ रहा है। वो फॉल्ट बनाने के बाद फिर बोर्नियो पे हम दिखा, बोर्नियो को छोटा सा क्लिप बना के भी वीडियो का बना के डालेंगे ताकि आप लोग समझ सकें। ठीक है, स्पार्क 7 स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो एक दफ़ा फिर मैं आपको इसका साउंड सुना देता हूँ। पहले तो मैंने म्यूज़िक लगाया हुआ था, अभी मैं आपको कोई वर्ड्स वगैरह, कोई अल्फ़ाबेट लगा के सुना देता हूँ। मतलब कि कुछ आवाज़ आनी चाहिए साउंड के अलावा। इसके अंदर जो जो इशू आ रहा है साउंड का, और पीस हीट भी बहुत ज़्यादा हो। साउंड आप सुन रहे हैं? साउंड सुन रहे हैं किस तरह का आ रहा है? और ये पीस की कंडीशन है। इसको बंद करते हैं, प्रॉपर इसको चेक करते हैं कि इसका इशू आ कहाँ से रहा है, और आ कहाँ से रहा है, और दुकानदार से क्या गलती हुई है जो वो इतना परेशान हो रहा है। ठीक है, मीटर सेटिंग मीटर की हुई है, और ये इसका जैक है मेन। इसकी अब पहले तो हम स्पीकर की वैल्यू चेक करेंगे, स्पीकर की वैल्यू क्या आ रही है। ठीक है, पहले तो स्पीकर की जो वैल्यू है वो इन दो कनेक्टर पे आ रही है, क्या आ रही है। ठीक है, एक पिन ग्राउंड पे रखेंगे और एक पिन यहाँ रखेंगे। स्पीकर की वैल्यू बिल्कुल क्लियर आ रही है, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख रहे हैं। ठीक है, ये भी क्लियर आ रही है, ये भी क्लियर आ रही है, ये भी क्लियर आ रही है। अब यहाँ पे छोटी सी गलती दुकानदार कर रहा था। ठीक है, उसने स्पीकर की वैल्यू चेक कर ली, लेकिन ये स्पीकर की वैल्यू है, इसके अलावा साउंड का जो साउंड की जो वैल्यू होती है वो अलग होती है। ठीक है, वो चीज़ उसने नहीं चेक करी, वो उससे सबसे बड़ी गलती हो गई है। ठीक है, NP वाली लाइन है। ठीक है, उसके बाद एक माइक की लाइन होती है। ये तीन वेव्स जो निकल रही हैं, ये वाली तीन वेव्स इन तीनों के अंदर है वो। ठीक है, पहली तो आई थिंक मैं दोबारा देख लेता हूँ। एक लाइन ये है जिस पे वैल्यू नहीं आ रही है, एक लाइन ये है जिस पे वैल्यू नहीं आ रही है, और एक ये है। ठीक है, एक पे आ रही है, दोनों पे नहीं आ रही, ना इस पे आ रही है ना इस पे आ रही है। ठीक है, तो दुकानदार ने क्या गलती करी है, उसने ये सिर्फ स्पीकर की वैल्यू चेक करी है। स्पीकर की वैल्यू तो आ रही है, स्पीकर काम करेगा। ठीक है, ये वीडियो समझने वाली है। ठीक है, स्पीकर के हवाले से, साउंड के हवाले से स्पीकर की वैल्यू आ रही है, स्पीकर काम करेगा। साउंड की वैल्यू नहीं आ रही तो साउंड काम नहीं करेगा। ठीक है, साउंड से मुराद के जो एक प्रॉपर वेज होती हैं बना के पीस आगे स्पीकर को कमांड देता है, ये बोलना है। वो अगर लाइन नहीं आ रही तो समझो स्पीकर पे आवाज़ सही नहीं आएगी। ठीक है, अब ये देखो, ये भी लाइन आ रही है, ये भी आ रही है, ये भी आ रही है, ये भी आ रही है, लेकिन ये नहीं आ रही। ठीक है, ये वाली, ये भी आ रही है, ये नहीं आ रही, ये भी आने लगी। सॉरी, ऊपर कनेक्टर से शॉर्ट हो रहा है, ये नहीं आ रही है,
ये भी नहीं आ रही है। ठीक है, ये दोनों लाइनें साउंड की लाइनें हैं। अब हम बिट मैप पे जाते हैं तो ये लाइनें कौन सी हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है भाई जान, एक एफ एम है, एफ एम एन है और एक एफ एम पी है। ठीक है, एक एक पे वैल्यू आनी चाहिए 0.714 और एक पे वैल्यू आनी चाहिए 0.133। अब हम इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये कहाँ पे वैल्यू जा रही है ये भी मैं लाइनें आपको बता देता हूँ। ठीक है, बोर्ड की इस साइड पे आ रही हैं, यहाँ पे कोई कंपोनेंट लगा हुआ है बैक साइड पे, लेकिन हम बैक साइड नहीं खोलेंगे इसका, क्योंकि पहले हम फ्रंट से चेक करेंगे। ठीक है, दूसरी लाइन ये रही, उस पर क्लिक कर लिया। अच्छा, उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो ये लाइन आ रही है पावर के ऊपर, कंपोनेंट दो लगे हुए हैं उनके ऊपर आ रही है। ठीक है, दोनों ये लाइनें, ये जो दो लाइनें हैं ना, ये दो लाइनें जो नहीं आ रही तो ये पावर के ऊपर कंपोनेंट लगे हुए हैं उनके ऊपर आ रही हैं। ठीक है, अब ये देखें यहाँ पे कितना बड़ा माजरा हुआ है, यहाँ से दो कंपोनेंट गायब हैं, इस तरह के जो ब्लैक वाले लगे होते हैं यहाँ से गायब हैं। ठीक है, इन दोनों की साइडों पे हम वैल्यू चेक करेंगे। सबसे पहले इसकी इस साइड पे वैल्यू आ रही है, इधर भी आ रही है, इधर भी आ रही है, तो ये क्रॉसिंग का काम करते हैं। ठीक है, ये जो दो कंपोनेंट लगे हुए हैं ये क्रॉसिंग का काम करते हैं। ठीक है, अब इस पे चेक करेंगे, इस पे भी वैल्यू आ रही है, इस पे नहीं आ रही, तो इसका क्या मतलब है, यहाँ से दो कंपोनेंट गायब हैं, इस पे वैल्यू आ रही है, इस पे नहीं आ रही। ठीक है, तो ये चीज़ बहुत समझने वाली थी, मैंने आपको बताया है, दिखाया भी है। अब ये दो लाइनें हैं, अगर हम इस पे टच करके वहाँ पे लाइन लगाते हैं तो वहाँ पे शॉर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा कनेक्टर पे, तो ये देखें वहाँ कनेक्टर तक ये लाइन जा रही है। ठीक है, तो इसका मतलब है इन दोनों को हमने बाईपास करना है, तो इनको हमने बाईपास करना है। बाईपास करने के बाद हम इसका फाइनल चेकअप करेंगे, इंशाल्लाह हमारा फॉल्ट भी क्लियर होगा। और ये भाई से गलती हुई थी, अब ये वीडियो भी बन रही है, भाई को ये वीडियो भी सेंड करूंगा ताकि वो अपनी गलती को सुधारे। जाली रिमूव करते हुए उससे ये दो कंपोनेंट टूटे हैं, लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया, बस उसने पैक कर दिया। अब यहाँ से एक जंपर उठा के आप यहाँ भी दे सकते हैं, यहाँ पे भी दे सकते हैं, ये क्रॉसिंग का काम है। अब यहाँ पे भी दे सकते हैं, यहाँ भी, यहाँ भी, तो हम दो जंपर लगाते हैं और देखते हैं क्या पोजीशन है। ठीक है बेटा, जंपर वायर दे दो। थोड़ी सी पेस्ट लगा लेते हैं। अब हम यहाँ पे जंपर वायर इन करने लगे हैं। ठीक है, ये थोड़ा जंपर बारीक है, इसको एहतियात से बिठाना है। ये अक्सर जाली रिमूव करते हुए कंपोनेंट टूट जाते हैं, तो जो ब्लैक वाले कंपोनेंट टूटते हैं वो बहुत ज़्यादा काम के होते हैं। कुछ कंपोनेंट सप्लाई का काम कर रहे होते हैं और कुछ कंपोनेंट वैल्यू के होते हैं, 1K के होते हैं, 100K के होते हैं, इस तरीके से वैल्यू के होते हैं। ठीक है, ब्लेड में ठीक है, अब दूसरे वाला जंपर लगाएंगे हम। मैंने ये फॉल्ट पहले ही ट्रेस कर लिया था, तो मैंने सोचा चलो एक इस पे वीडियो बना दूं, ताकि अगर किसी भाई से इस तरह की मिस्टेक हो तो बआसानी वो रिपेयर कर सके। ये ओके हो गया। ठीक है, अब इसको हम वॉश करेंगे और इसके ऊपर हम वैल्यू चेक करने के बाद तो क्या कर देंगे, यूवी लाइट लगा के चेक कर देंगे। ये एक बहुत बड़ी गलती है और ये एक बहुत बड़ा सबक भी है, अगर इंसान सीखे तो, ना सीखे तो फिर उसकी मर्जी है। ये देख लें आप। ठीक है, अब हम अपनी वैल्यू चेक करते हैं क्या आ रही है, तो बिल्कुल क्लियर आ रही है, यहाँ पे भी बिल्कुल क्लियर आ रही है। ठीक है,
यहाँ भी आ रही है, यहाँ पे भी आ रही है, ठीक है। अब हम इसको यूवी लाइट लगा के इसको चेक कर देते हैं ताकि ये जंपर बहुत वीक है, डैमेज ना हो। और किसी और के लिए परेशानी का बायस ना बने। अब इस तरह का फोल्ड अगर आप लोगों के पास आए, अगर आप जाली रिमूव करते हो, जाली रिमूव करने से पहले पीस बिल्कुल ओके होता है। जाली रिमूव करने के बाद अगर कोई फोल्ड आ जाता है तो सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, पीस को सामने रखना है और तसल्ली से और सुकून से चेक करना है कि आपसे गलती क्या हो रही है, ठीक है। जब आप तसल्ली से ये देखना सीख जाओगे तो फिर आपसे बेहतर कोई रिपेयरिंग नहीं कर सकता। जब आप तसल्ली से रखना पीस सामने रख के उसको डायग्नोज करना सीख जाओगे तो आपसे बेहतर कोई रिपेयरिंग नहीं कर सकता, ठीक है। मेरे पास ये पीस आया, उसने मुझे बोला कि मैंने जाली रिमूव करी है चार्जिंग के चक्कर में, चार्जिंग क्लियर हो गई लेकिन साउंड का इशू आ गया। तो मैंने सामने रख के सिर्फ एक दफ़ा माइक्रोस्कोप से देखा है कि कौन सा कंपोनेंट टूटा हुआ है, कौन सा नहीं है, कौन सा काम का है, कौन सा नहीं है, ठीक है। तो जब मैंने ये दो टूटे हुए देखे तो फिर मैंने बिट मैप ऑन किया, बिट मैप में इसकी वैल्यू चेक करी तो ये तो क्रॉसिंग का काम करते हैं। तो फिर मैंने सोचा इसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो हो जानी चाहिए ताकि आप लोगों तक ये एक अच्छा पॉजिटिव मैसेज भी पहुंच जाए और एक अच्छी वीडियो भी बन जाए, ठीक है। अब हमने इसके ऊपर यूवी लाइट लगा के इसको क्लियर कर लिया। अब हम इसको पैक करते हैं, बोर्ड को फिट करते हैं और ऑन करते हैं, ठीक है। अब इसको ऑन कर रहे हैं, ठीक है। पीस को ऑन करके चेक करते हैं क्या कंडीशन है, पीस ऑन हो गया है, ठीक है। साउंड भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर ही सुनाऊंगा, ऐसे लाइव जैसे वीडियो चल रही है ऐसे ही लाइव लाइव सुनाऊंगा, ठीक है। और मेरा यकीन है 100% ये फॉल्ट क्लियर हो चुका होगा। चार्जिंग तो शो कर रहा है प्रॉपर, ठीक है। अब हम साउंड पे जाएंगे। कोई भी साउंड चला लेते हैं। पहले जो मेरी वीडियो चल रही थी पहले उसका म्यूजिक सुना दूंगा आपको, फिर उसके बाद कोई मैं वर्ड्स वाली वीडियो सुना। तो ये देखें आप, बिल्कुल क्लियर साउंड आ रहा है, बिल्कुल क्लियर साउंड आ रहा है। अब हम चलते हैं कोई सिंपल वीडियो की तरफ, खबरें चला लेते हैं। पेट्रोल आज 70 रुपये महंगा हो गया है, मुबारक। IMF ने आलमी तेल की कीमतों का बोझ पाकिस्तानी सार्फिन पर मुंतकिल करने की तजवीज दे दी। पाकिस्तान में टैक्स शॉर्टफॉल पर तहफ़्फ़ुज़ात बिल्कुल क्लियर आवाज़ हो गई है। ये इसके अंदर फॉल्ट था, छोटी सी मिस्टेक थी बंदे से जो हो गई थी जिसकी वजह से ये इशू आ रहा था, ठीक है। इजाज़त दें, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। जज़ाकल्लाह।